बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि मेरे सभी दोस्त खैरियत से होंगे। आज हम दोस्तों से बात करने वाले हैं, किसी दोस्त को शुगर हो जाती है, डायबिटीज का शिकार हो जाता है मरीज, तो उनको अगर नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी, चेस्ट इन्फेक्शन वगैरह हो जाए तो कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए और किन चीज़ों से परहेज करनी चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को मेरे दोस्तों ने मुकम्मल वॉच करना है, स्किप नहीं करना, ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आप मिस ना कर दें। जिन दोस्तों को शुगर का मसला बन चुका है तो वो शुगर की मेडिसिन तो खाते होंगे, या इंसुलिन वगैरह का इस्तेमाल करते होंगे, या शुगर की कोई मुख्तलिफ मेडिसिन है, बहुत सी मेडिसिन उनमें से कोई ना कोई मेडिसिन तो इस्तेमाल करते होंगे। तो उनको अगर नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी, चेस्ट इन्फेक्शन, फीवर वगैरह हो जाए तो उसके लिए कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करनी चाहिए और किन से परहेज करनी चाहिए, ये इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली। अगर आपके माइंड में, जहन में किसी मेडिसिन के मतलब या बीमारी के मतलब कोई क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो आप लेंगे कैलामॉक्स टेबलेट। कैलामॉक्स जो टेबलेट होती है 375 mg, 375 mg, 625 mg और 1 ग्राम की होती है। ठीक है, बेहतरीन हाल तो यही है कि अगर पेशेंट की एज 20 से प्लस है तो 1 ग्राम टेबलेट इस्तेमाल करें। 1 ग्राम टेबलेट कैलामॉक्स आप लेंगे, उसको आपने इस्तेमाल कैसे करना होता है। ये एंटीबायोटिक टेबलेट है, जो नज़ले को कवर करती है, जुकाम को, खांसी को, बुखार को, फीवर को, और उसके अलावा चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बेस्ट है। और उसके साथ आप इस्तेमाल करेंगे न्यूब्रल 4 टेबलेट। न्यूब्रल 4 जो टेबलेट होती है, जो बुखार, जिस्म के पेन को कवर करने के लिए मुफीद टेबलेट है। उसके अलावा नज़ला, जुकाम को भी कवर करने के लिए बेहतरीन है। और उसके साथ आप टेबलेट इस्तेमाल करेंगे मोन्टीका टेबलेट जो होती है 5 mg की होती है और 10 mg की होती है। आप 10 mg की ही इस्तेमाल करेंगे। ये तीनों टेबलेट आप लेंगे तो नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी, चेस्ट इन्फेक्शन वाला मरीज बिल्कुल कवर हो जाएगा। रही बात शुगर वाले मरीज कौन कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल नहीं कर सकते और कौन सी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। शुगर वाले मरीज जो होते हैं वो एंटीबायोटिक कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और उसके बाद बुखार में भी, फीवर के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नज़ला, जुकाम के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कोई इशू वाली बात नहीं होती, मेडिसिन की परहेज नहीं होती। कोई भी मेडिसिन ऐसी नहीं होती जिसमें शुगर वगैरह हो, बहुत कम होती है। आप कोई भी एंटीबायोटिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पैरासिटामोल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब बुखार के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। उसके अलावा नज़ला, जुकाम के लिए भी आप कोई भी मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं है। रही बात आप सिरप जो आपने इस्तेमाल करना होता है वो वेंटोलिन इस्तेमाल करना होता है, वो शुगर फ्री होता है। आपने जब भी कोई भी सिरप इस्तेमाल करना होता है, कफ सिरप इस्तेमाल करना होता है चेस्ट इन्फेक्शन के लिए या खांसी के लिए, तो आपने शुगर फ्री ही लेने की कोशिश करनी होती है। शुगर फ्री आप लेंगे तो इंशाल्लाह ताला बेस्ट रहेगा। और उसके बाद इंजेक्शन की तरफ आ जाते हैं। शुगर वाले पेशेंट को इंजेक्शन जो होता है वो ना लगवाएं तो बेहतर होगा। अगर आपने लगवाना ही है तो ऑक्सीडेल 1 ग्राम लगा लें, वेर में ही लगवाया कर तो बेहतर रहेगा। जो शुगर वाला पेशेंट होता है उसको मसल्स में इंजेक्शन कम ही लगवाएं तो बेहतर रहेगा, क्योंकि इंजेक्शन खराब ना हो जाए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में हमें याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।